सिक्योरिटी वाले या सिक्योरिटी वाले साइड पर मिलकर मेहरबानी कर ये पाने बनो फूड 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 मैंने पाने किस पढ़ने कैंडिडेट वाली की सुई मोहम्मद अमीर मोहम्मद अमीर Abbas Telegram. Abbas. Kaça kutlu ya? Mağdur muyum? Kaça mısın bak? Mınna kaçın? कार्रवाई तो ठीक रही है। दुकानदारों से यही हमारी अपील है कि ये जो अपना सामान है ये दुकान के बाहर न रखें और जो भी मतलब ये है मतलब सब्जी वगैरह शगैरह हो इनको ये इतला दी जाती है कि सब्जी भी अच्छी तरह से रखे, ये खराब सब्जी नहीं रखे, तो जो भी सामान है वो सड़क के किनारे न रखे। लगातार कार्रवाई हम करेंगे। पहले भी तहसीलदार साहब निकले हैं, उसने भी ये भी किया, तो लेकिन बहुत फर्क आई है इसमें। हम आगे भी ये जारी रखेंगे। रेट जैसे तो ऑनलाइन हो गया, रेट तो ये रखेंगे, 1-2 दिन में रखेंगे रेट। मौके पर हमने जुर्माना भी किया। कुछ लोग तो वायलेशन कर रहे हैं, उनको हमने जुर्माना किया मौके पे।